people of the internet, welcome back to my channel. My name is Tumpa and yeah, welcome to my channel. So today I'm going to review two products for you, which is a serum and a night cream. A beautiful rejuvenating night repair cream and a serum जो सारे स्किन टाइप पे सूट करेगा। लेकिन इससे पहले हम ये रिव्यू शुरू करें, प्लीज डू सब्सक्राइब टू माय चैनल। सो गाइज, मेरे पास आज दो प्रोडक्ट है, दोनों ही डिफरेंट ब्रांड है, बट आई जस्ट थॉट कि मैं एक ही वीडियो में आपको ये दोनों चीज़ें दिखा दूँ। इनके लिंक्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो फर्स्ट आई थॉट कि मैं ये दोनों प्रोडक्ट अलग रिव्यू करूँगी, लेकिन अगर मैं नाइट क्रीम रिव्यू करती हूँ तो आप में से कुछ लोग सीरम पूछते हैं कि कौन सा लगाना है। इससे पहले अगर मैं सीरम रिव्यू करती हूँ तो फिर आप लोग बोलते हैं कि कोई अच्छा नाइट क्रीम बता दो। So these both are different brands. They are little pricey, but let me just go ahead with the brand first. So the serum is from the brand THEOLY, THEOLY, and the cream, which is a night Ayurveda pure herbal night cream, and this is from the brand Lavanta. So let's get started with the first product, which is a serum. Of course, you apply a serum before applying any moisturizer. So this is THEOLY and this is vitamin C serum for face, and basically this is a very nice ब्यूटिफुल फ्रेगनेंस मेड ऑफ ऑल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स। इसको कहीं ना कहीं ये बोल सकते हो कि थोड़ा सा प्राइसी ज़रूर है। इट इज़ फॉर 1899। इतने सीरम से आजकल ना मार्केट में कुछ स्टिकी होते हैं, कुछ लगाने के बाद आपको लगता है कि कुछ हुआ ही नहीं, बट ट्रस्ट मी, दिस इज़ लाइक 30 ml, बट यू जस्ट नीड लाइक 2 drops और मैक्सिमम 3 drops। ये आपकी स्किन में एकदम से इतना अच्छा अब्जॉर्ब हो जाता है। इट गिव्स यू सच अ नाइस स्किन, एंड स्पेशली अगर आपकी ऑयली स्किन है तो इसको लगाने के बाद यू जस्ट नीड अ वेरी लिटिल मॉइस्चराइजर। ये एकदम से इंस्टेंट आपको स्किन, जो हेल्दी स्किन होती है, वो फील कराता है। मैंने इससे पहले काफ़ी सीरम्स यूज़ किए हैं एंड वो भी अच्छे थे, बट इसमें आपको एक्चुअली फील होता है कि सीरम क्या करता है। सीरम में एक्चुअली अच्छे इंग्रेडिएंट्स जब डले होते हैं, you are not trying to work with it, but they are actually working for you. That's what you feel when you wear this product. एंड इसको मैंने अभी तक ऑलमोस्ट 8-9 टाइम्स यूज़ कर लिया है। ये मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया बिकॉज मुझे वो प्रोडक्ट्स अच्छे लगते हैं जिनमें अच्छी सी एक फ्रेगनेंस हो। अगेन, आर्टिफिशियल फ्रेगनेंस नहीं है, इट इज़ प्योरली नेचुरल इंग्रेडिएंट। मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स भी बता देती हूँ। सो बेसिकली विटामिन सी तो है ही, देयर इज जोजोबा ऑयल और जोजोबा ऑयल, आप जो भी बोले, आमंड एक्सट्रैक्ट है, शिया बटर है, वीट जम ऑयल है, लिकोरिस एक्सट्रैक्ट है, हाइलुरोनिक एसिड है जो कि आपके बेसिकली फेस पे मॉइस्चर लॉक करता है। हाइलुरोनिक एसिड एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो आपकी बॉडी भी प्रोड्यूस करती है, लेकिन विद एज इसका प्रोडक्शन थोड़ा कम हो जाता है। तो अगर आप ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स लगाते हैं जिसमें हाइलुरोनिक एसिड है, वो आपकी स्किन में इलास्टिसिटी मेंटेन करता है, जिसकी वजह से बेसिकली आपको ओवरऑल एक अच्छी स्किन मिलती है। एंड राइट नाउ गाइज, आई एम नॉट वेयरिंग एनी मेकअप। मतलब मैंने लिपस्टिक लगाई है, आई हैव डन माई आईब्रोज, बट आई हैव नो मेकअप ऑन माई स्किन, एंड दैट इज़ हाउ गुड आई फील आफ्टर अप्लाइंग दीज प्रोडक्ट्स। सो या ओवरऑल ये आपकी स्किन का टेक्स्चर अच्छा करेगा, हेल्दी स्किन देगा। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें आपको कोई चिपचिपा नहीं लगेगा, ऐसा भी नहीं लगेगा कि कुछ लगाया नहीं। It is a good product. The moment it absorbs in your skin, which happens within few seconds, you will feel good about your skin. आपको लगता है कि हाँ, मेरी स्किन में एक कुछ अच्छी चीज़ गई है जिसकी वजह से I am loving my skin. ओके लेकिन अगर आप इन्वेस्ट कर सकते हो एक अच्छे सीरम में, गो फॉर दिस, और इसमें आपको लॉन्ग टर्म यूज़ पता चलेगा। उसके अलावा आपके अंडर आईज, फाइन लाइंस, इन सब पे ओवरऑल काम करता है। ये प्रोडक्ट आपको अच्छे से हाइड्रेट करता है, आपको अच्छी स्किन देता है। यू फील गुड अबाउट योर सेल्फ, योर स्किन, व्हेन यू टच योर स्किन यू फील गुड। और ये 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। नो हार्मफुल केमिकल, देयर इज नो पैराबेन, देयर इज नो सल्फेट इन इट, देयर आर नो मिनरल ऑयल्स। नेचुरली इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। आप रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपके एजिंग साइन हो गए, आपके डार्क स्पॉट्स हो गए, आपके पिगमेंटेशन इशू हो गया, इन सारी चीज़ों को विद टाइम ये कम करता है। अब बात करेंगे नाइट क्रीम की। तो मुझसे काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि एक अच्छा नाइट क्रीम बताइए, मॉइस्चराइज़र बताइए। तो गाइज, पर्सनली मुझे एक ऐसा प्रोडक्ट यूज़ करना पसंद है
जो ओवरऑल मेरी स्किन को रात को रिपेयर करे, तभी हम नाइट क्रीम लगाते हैं क्योंकि वो रिपेयरिंग का काम करता है। सो आई केम अक्रॉस दिस प्रोडक्ट और मुझे इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी लगी। 100% रिसाइक्लेबल है, इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स लगे। आई जस्ट विश इनका फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा होता क्योंकि काफ़ी छोटा फॉन्ट है तो थोड़ा सा पढ़ने में आपको दिक्कत हो सकती है, बट फिर भी मैं आपको एक आध चीज़ें इसमें बता देती हूँ। इसमें कुरकुमा एरोमेटिक ऑयल है। सो या जब आप इस प्रोडक्ट को यूज़ करोगे तो आपको थोड़ा सा फ्रेगनेंस स्ट्रॉन्ग लगेगा, लेकिन वो सारे आयुर्वेदिक ऑयल्स हैं, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, लेकिन जैसे जैसे ये एब्जॉर्ब होता है इसकी फ्रेगनेंस कम हो जाती है। यू फील सो गुड अबाउट योर स्किन एंड इफ़ यू यूज़ दिस एवरी नाइट, द नेक्स्ट डे व्हेन यू गेट अप, आप एकदम अच्छी सॉफ्ट बेबी स्किन के साथ उठोगे। अब मैंने इसको अपने साइड टेबल पे रख लिया आजकल, मैं रात को लगाती हूँ एंड आई रियली फील सो गुड अबाउट दिस प्रोडक्ट। बाकी येस, दिस इज़ रिजुविनेटिंग हाइड्रेटिंग नाइट क्रीम। सो नाइट क्रीम बेसिकली रिपेयर करता है आपकी स्किन को। इट इज़ मेड ऑफ ऑल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स, अगेन पैराबेन सिलिकॉन वगैरह नहीं है। ये आई थिंक 1100 समथिंग का आता है। आई थिंक द प्राइस इज़ ओके बिकॉज जो बहुत अच्छे नाइट क्रीम्स होते हैं उनकी प्राइस रेंज यही होती है। अगेन अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं या फिर आप सच में कोई बहुत अच्छी क्वालिटी की क्रीम ढूंढ रहे हैं, आपके स्किन पे बम्पी फालतू के छोटे छोटे रैशेस हैं, आपको एक्ने नहीं है लेकिन उबड़ खाबड़ सी स्किन है, बट इट हैपन्स विद मी समटाइम्स। मेरी स्किन इतनी डल हो जाती है, छोटे छोटे रैशेस आते हैं, पर वो पिंपल नहीं होते बट रैशेस होते हैं। सो अगर मैं ये दोनों प्रोडक्ट जब साथ में यूज़ करती हूँ, नेक्स्ट डे लाइक विद इन 3-4 डेज मेरी स्किन में इतना चेंज आ जाता है। और इस क्रीम की सबसे अच्छी बात गाइज ये है कि आपको ना बहुत सारा लगा के बहुत सारा मसाज नहीं करना है। आप डेमो में देखोगे बस इतना सा, थोड़ा सा। और अगर आपकी स्किन बहुत ऑयली है तो आप इससे भी आधा प्रोडक्ट लो जितना मैंने लिया है। अगर आपकी स्किन नॉर्मल है कि ड्राई है तब आप थोड़ा ज़्यादा ले सकते हो। तो इसे ट्राई करो क्योंकि एज के साथ क्या होता है कि फेस पे डलनेस, जो कि बेसिकली होता है ना, डलनेस, रिंकल्स या फाइन लाइंस और कुछ कुछ होता ही रहता है स्किन में। कभी ड्राई पैचेस हो जाते हैं, कभी कुछ हो जाता है। द ओनली थिंग विच आई नीड इज़ अप्लाइंग दिस सीरम 2 times and I apply this at night। और ये 50 ग्राम ज़रूर है लेकिन आपके बहुत दिन चलेगा। So for the price it is actually value for money, just go for this। मेरी अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी हेल्पफुल लगी, अगर आपके कोई क्वेश्चंस है आप कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हो। इन दोनों प्रोडक्ट के लिंक मैं आपको नीचे दे दूँगी। प्लीज़ डू गिव इट अ ट्राई, स्पेशली अगर आप इन योर 30s हैं तो इसे ज़रूर ट्राई करिए। और सीरम तो हर एक ग्रुप का इंसान यूज़ कर ही सकता है। इट्स अ वेरी लाइट वेट सीरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सी मी इन माई नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।